तो आपने सुन लिया, इसका ग्रेड आ रही है तो 8893 या 8873 या 8895 कोई ऐसा ऐसी होगा। अभी इसमें ये प्रॉब्लम है कि 203 ऑडियो ऐसी है, उससे हमारा ग्रेड आउट कर रहा है। नहीं, ये आप देख सकते हैं, यहाँ से हमारा ग्रेड का पॉइंट आया और यहाँ आया, ऐसे करके आप चल करके आप देखेंगे ये 29 नंबर और 28 नंबर, ये 2 पिन होता है हमारा जो आईसी का इनपुट ग्रेड आता है। और जो आउटपुट ग्रेड जाता है उसके लिए हमारा 2 पिन होता है। एक हमारा होता है पिन नंबर 32। ऑडियो का तार आप देख सकते हैं मैंने लगा रखा है। स्पीकर में कोई आवाज नहीं है, सेटअप बॉक्स से भी मैंने आवाज बढ़ा के दे रखा है और टीवी का भी आवाज मैंने बढ़ा के दे रखा है। एक पिन हमारा आउटपुट हो गया आईसी का पिन नंबर 32, जहाँ पे हम क्लिक कर रहे हैं तो कोई साउंड नहीं आ रही है। और एक हो गया हमारा ये जो 22 नंबर पिन है दोस्तों, ये भी हमारा ग्रिड को आउट करता है। सेटअप बॉक्स का कनेक्टिंग हमें प्रोसेसर आईसी से करना है, इसके लिए हमें एक तो फाइल हो रखा है, तो दूसरा जो हमारा पिन नंबर 22 है इसको हम ये करेंगे दोस्तों, ये आप देख सकते हैं। यहाँ से हम क्या करेंगे, एक वायर लेकर के और इस पिन पे दे देंगे। राजस्थान वो राज्य है जहाँ के दुष्कर्म के मामले ज्यादा है, लेकिन हमारी लड़कियों के दुष्कर्म के मामले आवाज आ रही है। और यहाँ हम कंप्लीट वीडियो देखने के लिए प्ले बटन पे क्लिक करें और पूरा वीडियो देखें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।